السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين صدق الله العظيم یہ سورہ ہجر کی 51 آیت ہے 51 آیت ہے یہاں سے اس سے پہلے گزشتہ آیات میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا تھا اللہ تعالیٰ بے حد مہربان بھی ہے اور ان کا عذاب بہت سخت ہے. اس سے پہلے شیطان کا تذکرہ آیا تھا کہ شیطان نے سجدہ کرنے سے انکار کیا اور یہ کہا کہ میں آپ کے بندوں کو گمراہ کروں گا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ہم آپ کو بھی اور آپ کے پیچھے چلنے والوں کو دوزخ میں ڈال دیں گے. اس کے 7 دروازے ہیں اور ہر دروازے سے ایک ایک جماعت اندر داخل ہو جائے گی. پھر جنت کا تذکرہ کیا تھا کہ جنت والوں کے لیے اللہ نے جنت میں کیا کیا تیار کر رکھا ہے. بہرحال اس میں ہے. اب 4 مثالیں اللہ تعالیٰ بیان فرماتے ہیں. ایک مثال جو ہے یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی بے پایا رحمت کی ہے اور 3 مثالیں اللہ تبارک تعالیٰ کے غضب اور قہر کی ہیں. تو سب سے پہلی مثال جو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں منبئہم عن ضیف ابراہیم, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنی قوم کو آگاہ کر دیجئے اور انہیں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے مہمانوں کا واقعہ بیان فرما دیجئے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام مہمان نواز تھے اور کتابوں میں لکھا ہے کہ تب تک آپ تناول نہیں فرماتے تھے کھانا جب تک کسی نے کسی مہمان کو پکڑ کے لاتے تھے. اگر مہمانوں کا معلوم بھی تھا, اجنبی لوگ آ کے ان کے یہاں ٹھہرتے تھے کہ حضرت کے یہاں تو کھانا مل جائے گا. ایک موقع پر کوئی نہیں ملا تو باہر نکل کے اور تلاش کرنے لگے کہ جب تک کوئی نہیں آئے گا تب تک میں کیسے کھانا کھاؤں گا. بہرحال یہ مہمان آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں
इनको मेहमान इसलिए कहा कि पहले तो वह मेहमान ही समझे, लेकिन बाद में मालूम हुआ कि ये इंसान नहीं है, ये फरिश्ते हैं। इस दखलो अलैहि फ़कालो सलामा, जब वो मेहमान हजरत की खिदमत में आए और मुलाकात की, सबसे पहले उन्होंने सलाम किया हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को। मालूम हुआ कि आने वालों को सलाम करनी चाहिए, यानी आने वाला जो है वो सलाम करे घर वाले को। तो हजरत ने सलाम का जवाब दे दिया और उनको ठहराया। ये वाक़या कई जगह कुरान पाक में है, सूरह हूद में भी है। सूरह हूद में यह है कि हजरत के पास वो आए वो मेहमान, और चूंकि मेहमान नवाज थे इसलिए फौरन हजरत उठे और उन्होंने एक बछड़ा ज़बह किया और उसको आग में भूना, उसके गोश्त को, फिर मेहमान की खिदमत में लाए। तो उन्होंने सलाम किया, हजरत ने वापस उन्होंने सलाम, आप पर भी सलाम है। और सलाम का इस्लाम में जो है बहुत इसकी ताकीद है। हदीस में है कि आदम अलैहिस्सलाम के जिस्म मुबारक में जब अल्लाह ताला ने रूह मुबारक डाल दी तो उनको छींक आई, तो उन्होंने कहा अल्हम्दुलिल्लाह। आज भी हुक्म यही है कि अगर छींक आए तो अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ना चाहिए, अल्लाह का शुक्र करना चाहिए। और अगर जमाई आ जाए जामन तो मुंह को खुला नहीं रखना चाहिए, ऐसे आ करे नहीं, कोशिश तो करनी चाहिए कि रुक जाए जमाई, अगर नहीं तो मुंह बंद कर ले, चाहे ऐसे ही मुंह दबा ले। लेकिन अगर मालूम है कि ये इतनी काबू में नहीं है, जमाई आ ही जाती है, तो फिर जो उस वक्त अपना हाथ रखे, क्या रखे जी, अगर नमाज में है क़याम की हालत में तो बायां हाथ तो नहीं निकाल सकता उस वक्त, क्योंकि उस वक्त तो दायां हाथ ऊपर होता है, तो दायां हाथ निकाल के ऐसे रखे, वरना आम हालात में बायां हाथ उठाए और बायां हाथ की पुश्त को जो अपने मुंह के ऊपर रखे ऐसे। हदीस में कि शैतान हंसता है जब आदमी मुंह खोलता है, और किताबों में यह भी लिखा है कि अम्बिया अलैहिस्सलाम को छींक आती थी लेकिन जमाई नहीं। क्या का क्यों? कि यह सुस्ती की अलामत है, जब आदमी नींद से उठता तो आन करता है, या यह है कि कभी कभी जो है वो शैतान के असरात भी होते हैं, क्योंकि अम्बिया अलैहिस्सलाम शैतान के तमाम असरात से महफूज होते हैं, मासूम होते हैं, इसलिए उनको जमाई नहीं आती है, हाँ छींक आती है। छींक अल्लाह के नबी को भी आती थी, तो छींक आती तो आप अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ते थे। और डॉक्टरों ने भी लिखा है कि ये छींक अगर ना आए तो जो है वो आदमी को नुकसान हो सकता है, बीमार होने का, कभी रग फट सकती है कुछ, तो इससे आदमी हल्का हो जाता है। हाँ किसी को ज्यादा ही छींकें आ जाए तो वो तो कभी जुकाम की अलामत भी होती है। तो बहरहाल भाई ये बताया कि जब जिसको छींक आए तो अल्हम्दुलिल्लाह कहना चाहिए, और जो करीब में कोई शख्स बैठा हुआ हो वो उसको जवाब दे दे यरहमुकल्लाह। क्यों? इस तफसीर में लिखा है कि आदम अलैहिस्सलाम को जब छींक आई पहली मरतबा उसने अल्हम्दुलिल्लाह कहा, तो अल्लाह तबारक ने जवाब दे यरहमुकल्लाह, रहम करे अल्लाह आप पर। तो ये पहला कलाम जो निकला है, एक रिवायत में भी कलमा भी निकला है, मुमकिन है अल्हम्दुलिल्लाह के बाद कलमा हजरत ने पढ़ लिया हो। बहरहाल यरहमुकल्लाह कहना चाहिए, और चूंकि दुआ दे दी सुनने वाले ने तो वो उसे कहे यहदीकुमुल्लाह व यस्लिह बालकुम, अल्लाह आपको हिदायत दे और आपके हालात को दुरुस्त कर ले। तो इसलिए करना चाहिए, जवाब देना चाहिए, ये हक है, ये हदीस में है। मुसलमान के ऊपर इतने हकूक हैं, उसमें ये भी है जब छींक आए तो उसको दुआ देनी चाहिए। लेकिन ये भी लिखा है अगर छींकने वाले ने अल्हम्दुलिल्लाह ही नहीं पढ़ा तो वह फिर यरहमुकल्लाह का मुस्तहिक नहीं है, उसने खुदा का शुक्र ही नहीं किया तो हम कैसे कहेंगे अल्लाह पर रहम कर ले। उसको चाहिए कि वो अल्हम्दुलिल्लाह कहे। अगर अंदर से ही कहा, जोर से कहा ही नहीं, तब भी वाजिब नहीं, तब भी जी। और अगर जोर से कहा, कोई न कोई एक शख्स उसको जवाब दे दे। हजरत मुफ्ती महमूद साहब रहमतुल्लाह से पूछा गया था, हजरत बाज मतलब छींक आती है तो लोग जवाब ही नहीं देते, क्या करना चाहिए? फरमाया कि हाँ अगर बकील सामने बैठे हुए हो तो खामोशी के साथ अल्हम्दुलिल्लाह, बकील बैठे हुए यानी मतलब ये कि इसमें तो कुछ करना नहीं है और शरीयत का हुक्म है, हम इन चीज़ों को मामूली समझते हैं, ये चीज़ें मामूली, अगर ये मामूली होती तो अल्लाह के नबी सुन क्यों फरमाते हैं उम्मत को भाई छींक आई अल्लाह का शुक्र अदा कर लो, सुनने वालों को कहें इसको दुआ दे दो, क्या तो अल्लाह आप पर रहम फरमाए। मतलब तो ये है कि अगर छींक ना आती तो रग फट जाती, क्या जी,
आज कहते हैं ना अल्लाह बच्चा ये ब्रेन हमरेज हो गया, वो हो गया, ये हो गया, तो छींकों से ये सारे हमरेज उमरेज जो है वो दूर हो जाते हैं। इसमें पता नहीं क्या क्या और अल्लाह ने इसमें रखा होगा। बहरहाल यह है कि आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने फरमाया कि वो फरिश्ते वहाँ बैठे हैं, उनको सलाम कर लो। तो वो गए और उनको सलाम किया हजरत ने, अस्सलामु अलैकुम। जवाब में उन्होंने कहा वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। तो अल्लाह ताला ने फरमाया क्या जवाब दिया, ये जवाब दिया, फरमाया जाओ तुम्हारे औलाद के लिए यही दुआ है, क्या है, जब वो एक दूसरे से मिले तो सलाम कर लें। जो जो गुड मॉर्निंग वगैरह है ये तो इसका मुकाबला नहीं कर सकता सलाम का, इसे सलाम को रिवाज देना चाहिए। हदीस में भी बहुत ताकीद है, अफसुस सलाम, सलाम को फैलाओ और सलाम करो, अलामन आरफ तो अमल तारीफ, जिसको आप पहचानते हैं उसको भी सलाम करो, जिसको नहीं पहचानते उसको भी सलाम कर लो। दिन में कितनी मरतबा आदमी मिले तो हर वक्त सलाम करना चाहिए, लेकिन यहाँ कश्मीर का मिजाज अजीब है, एक मरतबा सलाम करेंगे दोबारा नहीं। मतलब जैसे सुबह सुबह वाक को जाते हैं ना, वो वाले गांव वाले इधर को आ जाते हैं और ये वाले उधर को जाते हैं, पहली मरतबा सलाम कर लेंगे, अस्सलाम वालेकुम आप खैरियत से हैं। अब वो गए 15 मिनट के बाद वो वापस आ रहे हैं, ये भी आ रहे हैं 10-15 मिनट के वापस, तो रास्ते में मुलाकात होती है तो खैर खैरियत तो मुमकिन पूछ लें, वरना तो सर नीचे लगा के चले जाते हैं। उस वक्त फिर हुक्म है सलाम करने का, तो इसमें शर्माने की कोई बात नहीं है। हदीस में है कि सहाबे किराम काम करते थे, अगर दरमियान में कोई चीज आड़ आ गई, बड़ा पत्थर, तो अब फिर वो मिले 2 मिनट के बाद फिर सलाम करते थे। इसलिए इस खूब सलाम करना चाहिए, घर में जितनी मरतबा दाखिल हो जाए बीवी बच्चों को सलाम करना चाहिए, बिलखसूस मोबाइल पर। बड़ी कोताही है इसमें होती है। हदीस में है अस्सलाम कबलल कलाम, के कलाम से पहले सलाम कर लो, और ये दुआ है। इससे पहले भी मेरे ख्याल में इसका तज़किरा आ चुका है। तो बाहर फरिश्ते आए, उन्होंने हजरत को सलाम किया, आपने सलाम का जवाब दिया। फमा लबिथ, बस ज्यादा देर नहीं हुई थी, अंजा अबिजन हमीद, एक तला हुआ या भुना हुआ बछड़ा हजरत ने उनकी खिदमत मिला के रख दिया। फरमा के बिस्मिल्लाह कर लो, क्या कर लो, लेकिन वो खा ही नहीं रहे। फलम्मा रा अईदियहुम ला तसिलु इलैहि नकिरहुम, जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने देखा कि इनके हाथ खाने की तरफ नहीं बढ़ रहे हैं तो मुतवहश हो गए, वाउजसा मिनहुम खीफा, और डरने लगे अंदर अंदर से, क्या बात है ये खा नहीं रहे। सवाल इसमें डरने की क्या बात है, इसमें डरने की ये बात है कि मुल्क शाम और इराक, वहाँ का ये असूल था, जब अजनबी लोग घर आते थे तो उनके सामने खाना रखते थे, पानी रखते थे, जो भी हो, अगर देखा कि मेहमान आ गए और उन्होंने कुछ तनाउल कर लिया, पानी पी लिया, तो घर वाला मुतमईन होता था, अब ये हमको कोई नुकसान नहीं पहुँचाएंगे, चाहिए डाकू ही क्यों ना हो। तो डाकू जब किसी जगह कोई चीज खा लेता था फिर उन घर वालों पर हमला नहीं करता था, जैसे हम हमारी जबान से कहते हैं हकनमक, क्या है जो हकनमक गुमत। तो आप देखा कि अगर अजनबी लोग आ गए और उन्हें खाने से इनकार किया, क्या न पानी पिया, न खाना खाया, कुछ भी नहीं, तो घर वाला घबराता था, को दाल में कुछ काला है, ये लोग जो है वो क्यों नहीं खा रहे हैं, तो मुमकिन है किसी बुरे इरादे से आए हों। तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इतनी मेहनत की, सामने रख दिया, अब वो खा ही नहीं रहे हैं, इसलिए हजरत घबरा गए। ये तबीयी तौर पर घबराहट होती है, वरना नबी क्या मखलूक से डरेगा क्या। तो इससे मालूम हुआ कि जो घबरा देने वाली चीज हो या खुशी की चीज हो तो उससे अम्बिया अलैहिस्सलाम को खुशी भी होती है, गम की चीज है गम भी होता है, डरने वाली चीज है तो डर भी जाते हैं, तवक्कुल तआला पर होता ही है। इसलिए हजरत घबरा गए कि क्या बात है। तो जब उन्होंने देखा कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम घबरा गए, قالوا لا تخف, कहने आप घबराइए नहीं, हम इंसान नहीं, हम इंसान, हम फरिश्ते हैं इंसान की शक्ल में, और फरिश्ते खाना खाते नहीं, चाहे वो इंसानी की शक्ल में क्यों ना आ जाएं। तो अब तरतीब क्या है, उनने कहा आप कैसे आए, उनने कहा दो काम करने हैं, एक तो आपको बशारत सुनानी है। उन्होंने कहा ठीक है, क्या बशारत सुनानी है, उसका तज़किरा आगे आएगा। बशारत सुना ली उन्होंने, फिर उन्होंने कहा कि बशारत तो ठीक है, लेकिन इतनी बड़ी जमात बशारत के लिए आ जाए, एक आदमी भी काफी है, बशारत सुनाने के लिए पूरा ग्रुप क्यों आए, कोई और काम होगा। उन्होंने कहा हाँ, असल मसला यह है कि कौम लूत के पास जाना है, किसको, और हम अजाब करने के लिए उनके पास आए हैं। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जब सुन लिया कि ये तो अजाब के लिए आए हैं उनको,
इसलिए उनसे बहस करनी शुरू कर दी, कह कि भाई इनको क्यों अजाब करोगे, वो ये इन्हें वो चाहते थे कि अजाब टल जाए और उनको और मौका दे दिया जाए। कहने के कहा इन नफी हलूता, कहने उसमें तो लूत अलैहिस्सलाम हैं, वो तो अल्लाह के नबी हैं और वो हजरत के भाई के लड़के थे भतीजा। तो बहरहाल उन्होंने कहा यह तय हो चुका है, ये तय हो चुका है। तो इन आयतों में इसका तज़किरा है। कालू ला तखफ, कहने डरिए मत, इन्ना उर्सिलना इला कौम लूत, ये तो सूरह हूद की आयतें हैं, हमको कौम लूत की तरह भेजा गया है। तो वह मुरातुहु क़ाइमतुन, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो दूसरी रफीका हयात थी हजरत सारा, उन्हें देखा कि मेहमान भी आ रहे हैं, तो ख़वातीन को तो आदत होती है कि वो देख रहे हैं कि खाना खाएंगे, कोई चीज़ और तो ज़रूरत तो नहीं है, तो सुन रही थी कि क्या मामला हो रहा है। तो उन्होंने कहा कि हम आपको बशारत देने के लिए आए हैं, आपको अल्लाह ताला एक बेटा देगा। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि वमरत हो कायमत, उनकी आलिया मोहतरमा खड़ी खड़ी थी, सुन रही थी, फजहिकत, वो हंसी, वो क्यों हंसी, वो आगे आएगा, फबशर नाहबी इसहाक। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हमने बशारत दे दी इब्राहिम अलैहिस्सलाम को इसहाक अलैहिस्सलाम की, ये दूसरे साहबजादे हैं, पहले साहबजादे तो हैं इस्माइल अलैहिस्सलाम, उनकी वालदा मोहतरमा अलग है, वो है हजरत हाजरा, उनको तो बिठाया था वहां मक्के शरीफ में। तो उस वक्त इब्राहिम अलैहिस्सलाम की उम्र 99 साल थी जब इब्राहिम इस्माइल अलैहिस्सलाम पैदा हुए, और अब की मरतबा उसमें और इजाफा हो गया था उम्र में, उम्र मुबारक उस वक्त बाज किताब में लिखा 120 से 117, तो बहरहाल तो 120 से 117 यानी 100 से ज्यादा, 100 से ज्यादा। और हजरत की जो ये आलिम हो तो ये भी 90 साल की थी। तो जब उन्होंने सुन लिया कि मेरी उम्र 90 साल की है और हजरत की उम्र 100 साल से ज्यादा है, इसमें उनको हंसी आई। और फरिश्तों ने यह भी कहा कि आपको एक बेटा दे दिया जाएगा इसहाक अलैहिस्सलाम, वमिन वराई इसहाक याकूब, इसहाक अलैहिस्सलाम के बाद एक और बेटा होगा इसहाक, वो याकूब अलैहिस्सलाम होगा। तो कालत या वैलता आलिदु, कहने लगे हाय खाक पड़े, क्या मैं अब बच्चा जानू, वाना अजूज, मैं बूढ़िया हो चुकी हूं, और वहाजा बायली शेखा, और मेरे ये शौहर जो हैं ये तो बूढ़े हो चुके हैं, इन नहाजा ला शयुन अजीब, बहुत अजीब बात है। मतलब तो ये है कि उम्र ऐसी है, इस उम्र में तो औलाद की फिर तमन्ना भी नहीं रहती है, जब बूढ़े हो गए क्या, जवानी में तो तमन्ना थी, जब नहीं है तो बस अब वो उम्मीद भी नहीं रहती है। कालू अता अजब बिना मिन अमरिल्ला, फरिश्तों ने कहा क्या तुम अल्लाह ताला के काम में तअज्जुब करते हो, रहमतुल्लाहि व बरकातहु अलैकुम अहलल बैत, ए घर वालों अल्लाह की रहमत और अल्लाह की बरकत तुम्हारे ऊपर हो, इन्हो हमीदुम मजीद, अल्लाह ताला तो हमीदुम मजीद है। मतलब तो यह है कि आपको इसमें ताज्जुब करने की जरूरत नहीं है, ताज्जुब की चीज तो है लेकिन ये अल्लाह ताला अपनी कुदरत से फरमा रहे हैं और हम सच्ची बशारत लेकर आए हैं। तो फलम्मा ज़हबा अन इब्राहिम अर्रौउ, जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम का खौफ दूर हो गया, वह जाअतुल बुशरा, और उनको बशारत दे दी गई कि आपको इसहाक अलैहिस्सलाम बेटे मिलेंगे, युजादिलुना फी कौम लूत, तो कौम लूत के बारे में फरिश्तों के साथ वो बहस करने लगी। युजादिलुना मुजादला, इससे कहा कि इसरार बहुत किया, क्यों जाओगे वहां, उनको मोहलत दे दो, वहां लूत अलैहिस्सलाम है। अल्लाह ताला फरमाते हैं इब्राहिम अलैहिस्सलाम उनके साथ झगड़ा क्यों करते थे, कहते इन इब्राहिम अल हलीम अव्वाहुम मुनीब, इब्राहिम अलैहिस्सलाम हलीम थे, क्या थे, बहुत नरम मिजाज थे और रकीकुल कल्ब थे, दिल मुबारक बहुत नरम था और अल्लाह की तरफ बहुत मुतवज्जो होने वाले थे। जाहिर सी बात है जो रहम दिल होता है उसको तो दूसरों पर भी रहम आता है ना। बहरहाल फरिश्तों ने कहा या इब्राहिम आरिजान हाजा, कहते इस बहस को छोड़ दो, इस बहस को आप सिफारिश कर रहे हैं, इन्हो कद जा अमर रब्बिक, आपके परवरदिगार का हुक्म पहुंच आ चुका है, आप जो है वो बचने वाले नहीं है। वह इन्हो आती हिम अजाब गैर मरदूद, उनके पास अजाब आने वाला है जो अजाब टलने वाला नहीं है। बहरहाल ये इब्राहिम अलैहिस्सलाम के साथ उन्होंने उस वक्त गुफ्तगू की। फिर गए आगे लूत अलैहिस्सलाम के पास। बहरहाल ये जो सूरह हिज्र में है इसमें है कि काल इन्ना मिनकुम मजलून, हजरत ने फरमाया कि भाई हमको तो आपसे डर महसूस हो रहा है, आपने खाया भी कुछ नहीं,
قَالُوا لَا تَوْجَلْ فرشتوں نے کہا آپ ڈریے نہیں، اِنَّا نُبَشِّرُكَ بِغُلَامٍ عَلِيمٍ ہم آپ کو بشارت دے رہے ہیں ایک بڑے ہی علم والے صاحبزادے کی. وہاں فرمایا تھا بِغُلَامٍ حَلِيمٍ بِغُلَامٍ، جب بشارت دی تھی حضرت اسماعیل علیہ السلام کی وہ بڑا حلیم ہوگا، اسی لیے حضرت نے فرمایا تھا یا بُنَيَّ اِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانظُرْ مَاذَا تَرَى صاحبزادے میں نے خواب میں دیکھا کہ میں آپ کو قربان کر رہا ہوں، آپ کی کیا رائے ہے؟ انہوں نے کہا یا ابتی فل ماتومر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، ابا جان جو آپ کو حکم دیا گیا اللہ کی جانب سے آپ کر لیجئے، انشاءاللہ آپ مجھ کو صابرین میں پائیں گے. تو بہرحال وہاں حلیم فرمایا کیا، یہاں علیم فرمایا زبردست صاحب علم ہوگا. تو یہاں بھی ہے قال ابشرتمونی کیا تم مجھ کو خوشخبری دے رہے ہو، الا ام مسنی الکبر مجھ پر مجھ کو تو بڑھاپا آ چکا ہے، فبیم تبشرون آج کون سی خوشخبری سنا رہے ہو. قالوا بشرناک بالحق انہوں نے کہا ہم سچی خبر سنا رہے ہیں، سچی بشارت سنا رہے ہیں، فلا تکم من القانطین آپ مایوس ہونے والوں میں سے مت ہو جاؤ، نا امید ہونے والوں سے مت ہو جاؤ. انہوں نے کہا قال ہمیں یقنط من رحمت ربہ الا الضالون حضرت نے فرمایا اللہ کی رحمت سے کون نا امید ہو سکتا ہے، تو گمراہی تو ہو سکتا ہے، نبی کیسے نا امید ہوگا. البتہ ظاہری اعتبار سے لگ رہا ہے کہ اب اولاد کی کوئی امید نہیں ہے اور زندگی ڈھل چکی ہے. حضرت شاہ عبد القادر صاحب رحمۃ اللہ لکھتے ہیں، فرماتے اس سے معلوم ہوا کہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام بھی جو ہے وہ ان کو بھی اسباب ظاہرہ کا خیال ذہن میں رہتا ہے، یعنی ظاہری اعتبار سے تو یہی ہے کہ اب تو بڑھاپا آ چکا ہے. بہرحال ان نے کہا کہ اچھا اب بتاؤ جانا کہاں ہے. قال فما خطبکم ایہا المرسلون خطبکم خطب کہتے ہیں اہم مقصد کیا جی اور مشن، کہنے لگے کہ تمہاری مہم کیا ہے، تمہارا مشن کیا ہے، جا کہاں رہے ہو ایہا المرسلون ارے بھیجے ہو. قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین کہنے لگے ہم کو بھیجا گیا ہے مجرم قوم کے پاس. الا آل لوط مگر لوط علیہ السلام کا خاندان. انا لمنجوہم ہم ان کو ضرور بچائیں گے، نجات دے دیں گے، اجمعین سب کو. الا امرأتہ البتہ ان کی بیوی، ان کی قدرنا انہا لمن الغابرین ہم نے تجویز کیا ہے کہ وہ پیچھے رہ جائے گی. پیچھے رہنا کیا مطلب ہے آگے اس میں آئے گا. اللہ تعالیٰ کے فرشتوں نے ان سے کہا کہ آپ آج رات کو نکلیں گے اپنی بستی سے، یعنی آدھی رات کے بعد، آدھی رات کے بعد نکلیں گے، اس بستی کو چھوڑیں گے صدوم، اسے نکلیں گے آپ اور جو آپ اپنے ساتھی ہیں ایمان والے اور اپنا خاندان ان کو لے کر آپ چلے جائیں گے. تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، کہا کہ لیکن بات یہ ہے کہ کوئی مڑ کر نہ دیکھے، کوئی مڑ کر نہ دیکھے بلکہ سب چلتے جائیں اور آپ سب سے آخر میں رہیں گے، سب سے پیچھے. کیوں؟ تاکہ ان کو تو ایک تو حیبت رہے گی کہ مڑ کے دیکھیں گے تو حضرت تو دیکھ رہے ہیں، کیونکہ منع تھا مڑ کے نہیں دیکھنا، بس سیدھے چلے جانا. انہوں نے کہا کہ البتہ آپ کی بیوی ہے وہ مانے گی نہیں. وہ تو جب نکلنے کا وقت ہوا تو حضرت نے اپنی بیوی سے فرمایا چلو نکلنا ہے یہاں سے. انہوں نے کہا نہیں میں نہیں نکلوں گی، کیونکہ اس کو یقین نہیں تھا کہ یہ عذاب آنے والا ہے. بہرحال فرشتوں نے کہا کہ وہ تو پیچھے رہے گی. اب جب آپ رات کو نکلے اور اپنے اس کو ساتھ لے کر گئے اپنے ان مسلمان افراد کو، چونکہ حکم تھا پیچھے نہیں دیکھیں گے، تو ان کی عورت تو پیچھے رہ گئی تھی. بعض تفاسیر میں لکھا ہے تھوڑی دور تک گئی پھر واپس پیچھے مڑ مڑ کے دیکھ رہی تھی، تو چونکہ ان کے اوپر عذاب آ گیا پتھروں کا، اس کا تذکرہ آگے آئے گا، تو اس عذاب میں ان کی بیوی بھی وہ ہو گئی جو ہے وہ ماری گئی. قرآن پاک میں تذکرہ ہے حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی اہلیہ موت اور اس کا بیوی کا، اور حضرت لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی کا بھی تذکرہ ہے، یہ سورہ تحریم میں ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اس میں کہ ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امرأۃ نوح وامرأۃ لوط، اللہ تعالیٰ نے مثال بیان فرمائی اور حال بیان فرمایا اللہ تعالیٰ نے امرأۃ فرعون
नूह की, नूह अलैहिस्सलाम की बीवी और लूत अलैहिस्सलाम की बीवी, कानता ताता अब्दैन मिन इबादिना सालिहीन। अल्लाह ताला फरमाते हैं ये दोनों मेरे दो खास बंदों के निकाह में थी, फखानता हुमा, लेकिन उन्हें हक जाया किया अपने शौहरों का। हक जाया करने का मतलब ये है, और लोगों ने तो कलमा पढ़ा लेकिन ये अपनी बीवियां थी, इन्होंने कलमा पढ़ने से इनकार किया। फलम युगनिया अनहुमा मिनल्लाहि शैया, अल्लाह ताला फरमाते हैं वो दोनों नेक बंदे नबी इनके कुछ काम न आ सके, क्योंकि ईमान ही नहीं कबूल किया। वकील अदखुलन नार मा दाखिलीन, तो उनको हुक्म होगा कि जिसमें और काफिर दाखिल होंगे जहन्नम में, उनको कहा जाएगा तुम भी दाखिल हो जाओ दोज़ख में। तो ये दो ख़वातीन का तज़किरा सूरह तहरीम में अल्लाह ताला ने किया कि दोनों नबियों के उसमें थे निकाह में। उसके बाद अल्लाह ताला ने फिरौन की बीवी का तज़किरा किया, वज़रबल्लाहु मसलन लिल्लज़ीन आमनु मरात फिरऔन, अल्लाह तबारक ताला फिरौन की बीवी हज़रत आशिया रज़ी अल्लाह ताला का तज़किरा फरमाते हैं कि वह फिरौन के निकाह में थी, बड़ा ज़ालिम था। फिरौन को मालूम था कि ये मुसलमान हो चुकी है और मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का नबी मानती है, और मुझे वो तो कहता है ना रब्बुकुम अला, वो उससे कहती तू रब कहाँ है, जैसे और लोग हैं ऐसे आप भी हैं, हम बादशाह हो तो बादशाह तो मैं आपको मान रही हूँ लेकिन मैं आपको माबूद नहीं मानूंगी। तो फिरौन ने तरह तरह उनको अजाब कर दिया, भरा आखिर में उसको रस्सियों से बांधा और बहुत ऊपर से मकान से बहुत भारी पत्थर गिरवाया उनसे अफराद से और सिपाहियों से, तो वो भारी पत्थर आ गया। उस वक्त दुआ मांगी हजरत आसिया ने कि या अल्लाह मेरी जान निकाल लीजिए, मेरी जान पत्थर पड़ने से पहले पहले, और मुझे जन्नत में एक घर बना दीजिए अपने पास। वो दुआ कुरान पाक में, इज़ क़ालत रब्बि इब्नी ली इंदका बैतन फिल जन्नत, जब उसने कहा या अल्लाह मेरे लिए बना लीजिए एक मकान इंदका अपने क़ुर्ब में, बैतन एक घर फिल जन्नत में, वनजनी मिन फिरऔन, बचा लीजिए मुझे फिरौन के शर से, व अमल ही और उसके कुफूर और उसके उससे शर बचा लीजिए, वनजनी मिनल क़ौमिज़ ज़ालिमीन, ये ज़ालिम मुझ पर बहुत जुल्म कर रहे हैं, मुझे इनसे निजात दे दीजिए। तो जब वो पत्थर गिरा रहे थे, अभी वो पत्थर पहुंचा नहीं था नीचे, तो अल्लाह ताला उनकी रूह कब्ज कर ली। तो इसमें अल्लाह ताला ने फरमाया चार खवातीन का तज़किरा है इसमें सूरह तहरीम में, दो तो काफिरा थी और दो मोमिना। एक तज़किरा हजरत आशिया का है, दूसरा हजरत मरियम का है। तो रिवायतों में आता है इन दोनों खवातीन का निकाह जन्नत में हजरत नबी करीम सम के साथ होगा। हजरत मरियम का तो निकाह ही नहीं हुआ था दुनिया में, आखिरत में होगा। और हजरत आशिया तो उनका तो निकाह हो चुका था फिरौन के साथ, लेकिन चूंकि फिरौन काफिर मर गया और हजरत आशिया जो है वो ईमान पर उसका खात्मा हो गया। तो बहरहाल यही हाल हुआ उसका, हजरत लूत अलैहिस्सलाम की अहलिया का, वो तो पीछे रह गई। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि फलम्मा जा आल लूत निल मुरसलून, और जब ये फरिश्ते लूत अलैहिस्सलाम के पास आए, काल इन्नकुम कौमुन मुनकरून, कहने लगे आप तो अजनबी लोग मालूम होते हैं। अजनबी लोग, इसके दो तीन मतलब हैं। एक मतलब तो यह है कि आप तो इस बस्ती के हैं नहीं, करीब में जो बस्ती है वहां के भी नहीं है, और आपका जो खद्दुखाल है वो यहाँ के लोगों के साथ मिलता जुलता, इसे कि बहुत हसीन थे और बड़े ताकतवर थे ये जवान, ये आए थे। तो अब उन्होंने कहा कि हम इंसान नहीं है, हम इंसान, लेकिन ये बाद में कहा इंसान नहीं है, बाद में, पहले उनकी बहुत परेशानी है उसका तज़किरा पहले आएगा। और कालू बल जी ना का विमा कानू फी यम तरून, तो उन्होंने कहा फरिश्तों ने कि हम आपके पास वो चीज लेकर आए जिसमें ये लोग शक कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? शक कर रहे हैं। शक का मतलब ये है कि आप इनको अजाब की धमकी दे रहे हैं और ये अजाब और ये मानते नहीं है। लेकिन पहले जो है यहाँ तरतीब अल्लाह ने बदल दी है, कोई तरतीब मकसूद नहीं है। तो जो पहला वाला टुकड़ा है वो बाद में बयान कर लिया, जो बाद में उसको पहला बयान कर लिया। अलबत्त कुरान पाक में दूसरी जगह वही तरतीब है कि लूत अलैहिस्सलाम पहले आए और ये फरिश्ते लूत अलैहिस्सलाम के पास आए, और लूत अलैहिस्सलाम जो है वो घबरा गए। सवाल, घबरा क्यों गए? घबराए इसलिए कि वो
लोग जो थे कौम लूत, वो एक बुराई में मुब्तला थे और वो बुराई उससे पहले पूरे आलम में कहीं नहीं थी। तो जब अजनबी आदमी को देखते थे, नौजवान लड़कों को, तो उनको जबरदस्ती पकड़ते थे और बुरे काम में मुब्तला होते थे। और किताबों में लिखा है ये काम असली शैतान ने कराया। शैतान ने कैसे कराया? शैतान जो है वो एक हसीन जमील लड़के की शक्ल में आ गया, उसको अमरूद कहते हैं, जिसके दाढ़ी भी नहीं आई हो, तो और एक बाग में फल तोड़ने लगा। तो वो बाग वाला जो था वो उसके पीछे दौड़ा और उसको मारना शुरू कर दिया, लेकिन वो भाग गया। दूसरे तीसरे दिन वो फिर आया, बाग का फल तोड़ रहा था, वो उसके पीछे चला, वो फिर भाग गया। ये करते करते कई दिन तक ऐसा हुआ। तो चूंकि वो शैतान था, लड़के की शक्ल में आया था, एक दिन उसको पकड़ लिया। तो उस शैतान ने कहा कि मैं नहीं आऊंगा, लेकिन आपको एक काम करना है। तो गुनाह की दावत दी उसको। तो वहां से उसको आदत पड़ गई, तो उसने देखा कि ये तो शायद इंसान है, वो इंसान वो शैतान था। तो शैतान ने यह काम शुरू कराया। अब जब ये नौजवान आए और बहुत खूबसूरत हैं, ये अगर लूत अलैहिस्सलाम के घर में आए तो गांव वालों को मालूम हुआ, वो दौड़ के आए और कहने लगे कि इनको हमारे हवाले कर दो। हजरत ने फरमाया कि अल्लाह के बंदो, तुम मुझे शर्मिंदा क्यों कर रहे हो, ये तो मेरे मेहमान हैं। तो उन्होंने कहा कि नहीं, हम आपको इससे पहले भी मना कर चुके हैं कि अजनबी लोगों को आप जगह न दिया करें। उन्होंने कहा मुझे आप शर्मिंदा करोगे मेहमानों के सामने। तो कौम ने कहा कि इसके जिम्मेदार आप खुद हैं, क्यों इनको अपने आप ठहराया। तो बहरहाल ये करते करते उनके साथ वो झगड़ना करने लगे, लेकिन देखा अंदर ये मेहमान बैठे हुए हैं, ये कुछ भी नहीं कर रहे, जुबान से कुछ कहते या खड़े हो जाते, भाई क्यों इनको कर रहे। ये हजरत ने फरमाया अजीब लोग हैं, इसलिए ने कहा कि आप तो अजीब लोग हैं। तो इसके तीन माने, एक मतलब तो आप यहाँ के रहने वाले हैं नहीं है, दूसरा मतलब ये है कि हैं तो आप इंसान ही, लेकिन आप अजीब इंसान हैं, आपको देख कर मुझे कुछ डर सा महसूस हो रहा है। दूसरा मतलब ये है कि आप अजीब हैं, मैं तुम्हारी वजह से इनके साथ लड़ रहा हूं, कम से कम आपको भी खड़ा होना चाहिए, तो मैं अकेला हूं। तो उस वक्त हमने कहा घबराइए नहीं, घबराइए हम इंसान हैं ही नहीं, हम इंसान, कहते आप कौन हैं, कहते हम फरिश्ते हैं। तो तुमने कहा अच्छा क्यों आए हो, कहा कि बस आजाब करने के लिए आए हैं बस्ती वालों को। कहा आजाब कब होगा, कहते हैं कि सुबह को आजाब शुरू होगा, सुबह का आजाब, और सूरज जब तलू हो जाएगा तब तक ये कौम सब खत्म हुई होगी। तो ये उन्होंने बता दिया उनको। तो उन्होंने कहा अब क्या करना है हमको, कहा आपको हिजरत करनी है, फौरन निकल जाओ यहां से, मुल्क शाम की तरफ जाओ या और कहीं जहां अल्लाह ने उनके लिए मुकद्दर में रखा था। तो कहा ठीक है। तो उसी वक्त उन्होंने कहा कि तुम्हारी बीवी तुम्हारे साथ नहीं चलेगी, ये उनके ऊपर अजाब आ जाएगा, ये अजाब में गिरफ्तार हो जाएंगे। फिर उसके बाद जो है वो सुबह का अजाब शुरू हुआ और कई अजाब आ गए। कि सुबह का शुरू हो गया तो उनके ऊपर पत्थर बरसाए गए और उसके बाद एक चीख निकली और सब उनके वो कलेजे फट गए। फिर अल्लाह ने पूरी बस्ती को फरिश्तों के जरिए से पूरी बस्ती को उठाया जमीन के साथ, यानी जमीन भी और मकान भी, इंसान कौशिक पर से चकलू तुलू थूद। आज जो है ना वो मशीनरी बहुत है, आज अगर एक दरख को यहां से निकालना हो और कहीं और ले जाना हो तो जाहिर सी बात है पहले जमाने में कैसे निकाले कितना बड़ा दरख्त। अब वो ऐसे लाते मशीनरी, वो किनारे जहां तक उसके वो होते हैं जड़ें, उन सब जड़ों को जो है वो निकालते निकालते निकालते, तो पूरे दरख्त को जड़ के साथ और मिट्टी के साथ, पूरी मिट्टी के साथ दूसरी जगह ले जाते हैं, वहां घड़ा पहले से खुदा हुआ है और डाल देते हैं उसमें, कर लेते हैं बंद। तुम्हारा ये मशीनरी है। तो फरिश्तों ने बिल्कुल ऐसे ही उनको उठा लिया और बहुत ऊपर ले गए और ऊपर से उल्टा कर दिया, क्या कर दिया, और ऐसा अजाब कायनात में और किसी कौम पर नहीं आया, क्योंकि उल्टे काम करते थे, गए नीचे तक। और किताबों में लिखा है बाद जगह लेकर 400 मीटर, बाद में ज्यादा लिखा है, वो बस्ती जो है जमीन के नीचे चली गई, जो जमीन की अपनी सतह है ना उससे भी 400 मीटर या उससे ज्यादा नीचे चली गई। उसके बाद उसमें पानी आ गया तो उस हिस्से में आज तक वो मौजूद है। तो उसमें कोई जानवर भी जिंदा नहीं रहता, ऐसे जहरीले असरात उसमें है। अहले अरब उसको बहर मैत कहते हैं,
और उसको डेड सी कहते हैं अंग्रेज वाले। डेड सी के मतलब कि ये ऐसा समंदर है, ये डेड है, मतलब तो ये है कि यहाँ जो भी जाएगा तो वो मर जाएगा। तो वो आज तक ये अल्लाह ने बतौर इबरत के लिखा उनके लिए। अब आप तर्जमा देख लीजिए अल्लाह ताला क्या फरमाते हैं। तो फरमाया कि फलम्मा जा आल लूत निलमरसलून, जब आए लूत अलैहिस्सलाम के खानदान के पास हमारे फरिश्ते, कौल इन्नकुम कौम मुनकरून, हजरत ने फरमाया आप तो अजनबी लोग हो हैं। कौलु बल जी ना का बिमा कानू फी यमतरून, उन्होंने कहा हम आपके पास आए हैं एक चीज लेकर जिसमें ये लोग शक करते हैं, यानी आप तो इनको अजाब की धमकी दे रहे हैं और ये मजाक उड़ाते हैं। वह अतई ना कबिल हक, और हम लेकर आए आपके पास कतई फैसला। वह इन्ना ला सादिकून, और हम सच्चे हैं। फअस्र बि अहलिका, हम लेकर चलिए अपने घर वालों को, बि कतई मिन अल्लैल, तारीखी के आखिरी हिस्से में, रात के आखिरी हिस्से में निकल जाइए, और चूंकि कौम सो रही होगी आपको निकलने का मौका आ जाएगा। वत्तबे अदबारहुम, और खुद उनके पीछे पीछे चलिए। वला यल्तफित मिनकुम अहदुन, तुम में से कोई आदमी मुड़कर भी न देखे। ये इतनी पाबंदी थी कि पीछे देखेंगे कौम का क्या हाल हुआ इसकी भी इजाजत नहीं। वम्दू हैथु तुमरून, और चलते रहो जहां आपको जाने का हुक्म है। अल्लाह ताला फरमाते वक़दैना इलैहि ज़ालिकल अम्र, और पहुंचा दी हमने उन तक ये बात, क्या अन्न दाबिर हाउलाई मक्तूम मुस्बिहीन, इन लोगों की जड़ कट जाएगी सुबह को। आगे मुशरिकीन का लफ्ज आया है, मुशरिकीन काफ से, जब सूरज तलू हो चुका हो। वजा अहल मदीनत यस्तबशिरून, बस्ती वाले खुशी खुशी आए उनके पास। قال ان هؤلاء ضيفي فلا تفضحون, حضرت نے فرمایا یہ میرے مہمان ہیں, مجھے مہمانوں کے سامنے شرمندہ مت کرو۔ واتقوا الله, اللہ سے ڈرو, کیا کر رہے ہو, ولا تخزوني, مجھے شرمندہ نہ کرو۔ قالوا اولم ننهك عن العالمين, کہنے لگے کیا ہم آپ کو منع نہیں کر چکے ہیں, دنیا بھر کی حمایت آپ نے ذمہ رکھی ہے, جس کا کوئی ٹھکانہ نہیں اس کو اپنے گھر میں ٹھکانہ دیتے ہو, جو بھی اجنبی ہے اس کو اپنے یہاں ٹھہراتے ہو, ہم نے تو بہت مرتبہ آپ کو بتایا سمجھایا آپ مانتے نہیں۔ حضرت نے فرمایا ہؤلاء بناتی ان کنتم فاعلین, فرمایا کہ بھائی یہ میری قوم کی بیٹیاں ہیں, جھائی اس طریقے سے ان کے ساتھ نکاح کر لو, اس حرام کام میں کیوں پڑے ہو۔ اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لعمر, کیا اللہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, قسم ہے آپ کی زندگانی کی, قسم ہے آپ کی, انہم لفی سکرت یعمہون, یہ ساری قوم اپنی مستی میں بھٹک گئے تھے۔ کیا جی, اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے عمر مبارک اور آپ کی زندگی قسم کھائی ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں اللہ تبارک تعالیٰ نے کسی نبی کی زندگی کی قسم نہیں کھائی۔ کیا ویسے تو کسی قسم کھائی ہے, وہ والد وما ولد, قسم ہے باپ کی اور قسم اس کے بیٹے کی, آدم علیہ السلام کی قسم, لیکن یہاں لفظ آپ کے عمر کی قسم۔ کیا لعمرک, عمر بھی عمر کو کہتے ہیں, عمر بھی عمر کو کہتے ہیں, لیکن قسم کے موقع پر عین پر زبر آئے گی لعمرک, کیا قسم ہے آپ کی زندگانی کی۔ دوسرا ترجمہ ہے قسم ہے آپ کی جان کی, قسم ہے آپ کے جان عزیز کی۔ تو حضرت عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ کی مخلوقات میں سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جان سے زیادہ پیاری جان اللہ کو کوئی نہیں ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی سے زیادہ پیاری زندگی اللہ تعالیٰ کو کوئی نہیں, زندگی کسی کی زندگی نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کے مبارک زندگی کی قسم کھائی ہے۔ لَعَمْرُكَ إِنَّهُمْ لَفِي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ, آپ کے زندگی کی قسم, وہ لوگ اپنی مستی میں ہے اور بھٹک چکے تھے۔ تو اب یہاں قسموں کی بحث ہے کہ قسم کس کی کھانی چاہیے کس کی نہیں کھانی چاہیے۔ وہ کئی مرتبہ آ بھی چکا ہے کہ انسانوں کو غیر اللہ کی قسم کھانے سے منع کیا گیا ہے, کہ حضرت عمر فاروق نے ایک مرتبہ باپ کی قسم کھائی تھی تو حضرت نے منع فرمایا کہ عمر اپنے آبا و اجداد کی قسم مت کھاؤ, جیسے ہم لوگ بھی کھاتے ہیں نا, ماں جھنس دری مر جھنس دری, ہے نا, کوئی باپ کی قسم کھاتا ہے, کوئی ماں کی قسم کھاتا ہے, کوئی کوٹھنس دری کہنے جی, اچھا نہیں گاشنس دری, یہ سب منع ہے۔ غیر اللہ کی قسم نہیں کھانی چاہیے۔ قسم اس کی کھائی جاتی ہے جو طاقتور ہو, سمجھا گئے نہیں, وہ ہو,
कसम इसलिए खाई जाती है कि दूसरे को इत्मीनान आ जाए कि अगर मैं झूठ बोल रहा हूं तो वो मुझे पकड़ करेगा, तो बाप क्या पकड़ करेगा बेचारा, वो तो गुजर गया है, अगर जिंदा भी है उसको क्या मालूम है कि मेरा बेटा क्या कसमें खा रहा है। तो बारा सच्ची कसम जो है वो उसके लिए भी पाबंदी है कि अल्लाह की कसम बार बार न खाए। आमतौर से व्यापारी लोग बहुत कसमें खाते हैं, तो हदीस में है कि जो बंदा बार बार कसम खाए, सच्ची कसमें खाए अपने माल को बेचने के लिए, अल्लाह की कसम 500 रुपये में तो खुद मैंने खरीदा है, आप 600 रुपये दे दो वगैरह, जालिक बात बात पर कसम बात पर, और अल्लाह ताला उसके कारोबार की बरकत को खत्म कर देंगे। अब उसका कारोबार वो क्या हो जाएगा, बेबरकत हो जाएगा। क्यों? 4 पैसों के लिए, 8 आने के लिए, 10 रुपए के लिए वो अल्लाह ताला की कसमें बार बार खा रहा है। बहरहाल अल्लाह का इख्तियार है, वो किसी भी कसम खा सकते हैं। किताबों में लिखा है आमतौर से अल्लाह ताला कसम खाते हैं उस चीज की जो जिसका नफा आम हो। क्या? जैसे वशम्स व दुहाहा, कसम है सूरज की कि उसका नफा आम है। वल कमर इजा तला है, उसका नफा भी आम है। या वत्तीन व जैतून, कसम है इंजीर की, कसम है जैतून की, इन चीजों की कसमें अल्लाह ताला खाता है, यह मुनाफे बख्श है। या उस चीज की कसम खाता है जो अल्लाह के नजदीक बहुत ही अहम हो, क्या हो, जरूरी हो, मोहतम शान हो, जैसे कयामत, ला उक्सिमु बियौमिल कियामा, कसम है कयामत के दिन की, बहुत अजीब गरीब दिन होगा। या अल्लाह ताला कसम खाते हैं उसकी जो अल्लाह के नजदीक मोहतरम हो, क्या, वहादल बलदिल अमीन, कसम है इस अमन वाले शहर की क्योंकि वो बहुत मुकद्दस शहर है। या यहां पर कसम खाई अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और इनके अंदर सारी चीजें हैं, ये अजमत वाले भी हैं और अल्लाह के महबूब भी हैं और इनका नफा आम है। वमा अरसलनाक इल्ला रहमतल लिल आलमीन। फअखजतहुम सैहतुल मुशरिकीन, अजाब तो शुरू हुआ फजर से, किससे, सुबह से, और जब बिल्कुल सूरज निकला, निकल ही रहा था तो उस वक्त उनके ऊपर एक खतरनाक आवाज आ गई और उनके कलेजे फट गए। फिर क्या किया, फजअलना आलियहा साफिलहा, हमने उसके बस्ती का ऊपर वाला हिस्सा नीचे कर दिया और नीचे वाला हिस्सा ऊपर कर दिया। जैसे कोई तख्त हो, उस पर कोई चीज हो, उसको उठा के पलट दें तो उल्टा करेंगे। अल्लाह ताला फरमाते हमने उन बस्तियों का ऊपर का हिस्सा कर दिया नीचे को, नीचे का हिस्सा ऊपर ही को आएगा। وَأَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ حِجَارَةً مِّن سِجِّيلٍ, और क्योंकि उसके पत्थर बरसाए, क्या, तो तरतीब उलट भी सकती है कि पहले पत्थर बरसाए उनके ऊपर, तो और वो पत्थर अजीब थे, कहते हैं कि वो पत्थर जो थे निशान जदा थे, क्या, और उनके ऊपर वो यहां के पत्थर नहीं थे, अजीब हैबतनाक पत्थर, अल्लाह ने बम्बारी की है, वल्लाह आलम कहां से लाए अल्लाह ने, उसी वक्त बम्बार कर दिया उनके ऊपर। फिजा में भी, आप तो साइंस ने तरक्की की ना, फिजा में भी बहुत पत्थर घूमते रहते हैं, अगर वो नीचे आ जाएंगे ना तो सारी बस्तियां तबाह तो बर्बाद हो जाती हैं, अल्लाह ने उसको कंट्रोल करके रखा है, घूम रहे हैं पहाड़ों की तरह। फरमाया कि हमने उनके पत्थरों की बारिश की, यानी चंद पत्थर नहीं थे, पत्थरों की क्या थी, बारिश कर दी। वह अंतरना मतर कहते हैं बारिश को, बरसाए हमने ऊपर उनके पत्थर, मिन सिंजील, सिंजील या संग गिल, क्या, ये संग पत्थर को कहते हैं, गिल मिट्टी को कहते हैं, दोनों को मिलाओ इसका मतलब है कि बने हुए तो मिट्टी के, लेकिन जो मिट्टी को आग में पकाया जाता है ना तो वो दूसरी शक्ल इख्तियार कर लेता है कि न वो पत्थर रहता है न वो मिट्टी रहती है, कहीं कतरे हंस कतरे, ये तो संग गिल यानी पकी हुई मिट्टी, पकी हुई ये उनके ऊपर बरसाए। इन नफी दालिकल आयातिन लिल मुतवस्सिमीन, अल्लाह ताला फरमाते हैं बड़ी बड़ी निशानियां हैं फरासत वालों के लिए, किनके लिए, जी ये मुतवस्सिमीन क्या है, अलमुतवस्सिम उसको कहते हैं, इसम फाइल है, कहते हैं जो फरासत वाला हो, क्या, बसीरत रखने वाला हो, अलामत को देखकर, अलामत को देखकर शिनाख्त करने वाला, शिनाख्त, जी हदीस में भी है इत्तकु मिन फरासतिल मोमिन फइन्नहु यंज़ुरु बिनूरिल्लाह, मोमिन की फरासत से डरा करो, वो अल्लाह के नूर से देखता है। तो फरमाते हैं कि इन फी ज़ालिका लआयातिल मुतवस्सिमीन, फरासत वालों के लिए इसमें बड़ी बड़ी निशानियां हैं। वइन्नहा लबिसबीलिम मुकीम, और बेशक वो बस्तियां जिन पर अजाब आ चुका है, लबिसबीलिम मुकीम, वह आम गुजरगाह पर है, किस पर,
आम गुजर गुआ पर कहीं दूर जाने की जरूरत नहीं है। और इन नफी ज़ालिक लआया, इसमें बड़ी बड़ी निशानियां हैं ईमान वालों के लिए इबरत की। किसकी? चिनाचे आज भी जब जाते हैं मदीना तैयबा से जब तबूक जाते हैं तो रास्ते में ये वो सालेह अलैहिस्सलाम की बस्ती आती है तो जिनके ऊपर अजाब आ गया था। फिर अगर आगे जाएंगे तो फिर शुएब अलैहिस्सलाम की बस्ती आएगी और जाएंगे उधर ही से पहुंचेंगे मुल्क शाम तक तो रास्ते में ये सदूम वाला ये इलाका भी आ जाता है। तो इसमें अल्लाह ताला ने फरमाया इसमें बड़ी बड़ी निशानियां हैं उनकी अकल वालों के लिए। اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل